दोस्तों आज जो कहानी का प्रसंग है बुरे कर्म का बुरा नतीजा, इससे हमें आज बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी दोस्तों कि हम अपने कर्मों का फल हमें यही मिलता है, इसलिए हमें किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए। तो इसको हम समझते हैं एक कहानी के माध्यम से। एक समय की बात है दोस्तों, एक जंगल में दो कौवा रहते थे। क्या रहते थे? दो कौवा रहते थे। वो कौवे बहुत ही हंसमुख थे, बहुत ही मिलनसार थे। वो जिस जंगल में जाते थे उस जंगल के सारे पंछी उनके मित्र बन जाते थे, क्योंकि वो किसी से कोई दुश्मनी नहीं करते थे, वो किसी का कोई बुरा नहीं करते थे, कभी भी नहीं करते। तो उस जंगल में काफ़ी दिन रहते हुए हो गया। तो एक दिन उनके कौवे का एक मित्र ने कहा, क्यों ना दोस्त हम लोग चलते हैं किसी दूसरे जंगल में, किसी दूसरे गांव में, वहाँ का माहौल देखा जाए, वहाँ का कुछ दूसरा चारा खाया जाए, वहाँ का आनंद लिया जाए, वहाँ पे जो और पंछी हैं उनसे मिला जाए, देखा जाए वहाँ पर क्या हाल चाल है। तो दोस्तों ये लोग फिर चलते हैं, सोचते हैं चलो ठीक है, अगले दिन हम लोग उड़ान भरते हैं, वहाँ पे चलते हैं, देखा जाता है। तो यही सोच करके फिर वो लोग अगली सुबह निकल लेते हैं दूसरे जंगल में जाने के लिए। ये दूसरे जंगल में उड़ते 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 शाम हो जाती है। शाम को एक जंगल खूब घना सा दिखता है, बगल में एक बहुत अच्छा सा गांव दिखता है। वो लग रहा था कि ये गांव जो है किसी राजा का गांव है। ये जंगल भी बहुत हरा भरा दिख रहा था, वहाँ पे नदियाँ थी, पानी थी, झर्रे थे, और वहाँ पे लग रहा था ऊपर से बहुत यहाँ पे पंछियाँ हैं। तो दोनों दोस्त वहीं पे अपना डेरा डाल देते हैं, उतर जाते हैं। अब वहाँ पे थके हारे थे तो एक पेड़ की डाल पे बैठ के सो लेते हैं। फिर वहाँ पे निर्णय करते हैं, चलो हम अपना जो घर है वो कल सुबह बनाएंगे, आज इसी डाल पे अपनी रात को हम गुजारा कर लेते हैं। अब उसी डाल पे वो बैठ कर के सो जाते हैं। और वहाँ पे दोस्तों बहुत पंछी वंछी थे, सब लोग सोचते हैं चलो इनसे हम सुबह मिलते हैं, ये नया अपना मेहमान आया है। तो रात बीत गई किसी तरह से। अब जब सुबह होती है तो ये दोस्तों अपना जो है कहीं जा कर के दाना पानी चुनने के बाद फिर सारे पंछी जो वहाँ पे रहते हैं सबसे जाके मुलाकात करते हैं, भाई हम भी आपका पड़ोसी बन रहा हूँ। वही इतना ये लोग मिलनसार थे कि एक ही दिन में जितने जंगल के पंछी थे सबसे इनकी दोस्ती हो गई, इनकी घनिष्ठता हो गई, सब लोग इनकी मदद करने लगे। चलो भैया, कौवा भैया, हम भी आपके साथ में हैं, हम भी आपके साथ में रहेंगे, कभी भी सुख दुख होगा आप हमें बांट के रहना, हमें बताना, हम आपकी हर परिस्थितियों में लड़ने के लिए आपके साथ तैयार रहेंगे। कौवा भी बड़ा खुश हुआ कि यहाँ पे जितने भी पंछी हैं सब हमारे अच्छे मित्र हैं, जैसा हम सोच रहे थे उसी तरह से सारे मित्र मिल रहे हैं, इसलिए बड़ा खुश हुआ। फिर दोनों कौवा सोचते हैं चलो हम यहीं पे एक छोटा सा घोंसला बनाते हैं, सुंदर सा घोंसला बनाते हैं। ये लोग अपना जुट जाते हैं घोंसला बनाने के लिए। 1-2 दिन में इनका अच्छा सा घोंसला तैयार हो जाता है। उसी घोंसले में ये लोग रहते थे। अब दिन में चारा चुनते, शाम को सोते थे। सारे पशु पक्षियों पर जितने थे सारे उस जंगल में सब पशु पक्षी इनसे बहुत लगाव करने लगे। ये लोग सबसे मिलनसार आदमी थे, सबसे टहल टहल के मिलते रहते थे। तो इसी तरह से इनका कार्यक्रम चलता रहा। कुछ दिन बीता तो कौवे ने अपने घोंसले में अंडा दिया। अब उस अंडे को ये लोग अपना देखभाल करते थे। अब उस अंडे के पास वहाँ नीचे पेड़ के नीचे एक बिल थी, उस बिल में एक खतरनाक सांप रहता था। अब सांप डेली यही घात लगाया बैठा था कि किस दिन इसके अंडे से बच्चे निकले और हम इसका अच्छे से शिकार बना ले, हमारा पेट भर जाएगा। इसी ताक में वो डेली सांप रहता था। अब कुछ दिन बाद ये अंडे से बच्चे निकलते हैं और इस सारे बच्चे को जो है सांप निगल जाता है। अब फिर शाम को जब कौवा अपना आता है जंगल, फिर टहल घूम के देखता है वहाँ पे उसके बच्चे नहीं हैं, वो रोना पिटना शुरू कर देता है। यही देख करके, रोना पिटना देख करके सारे पक्षी इकट्ठा होते हैं और पूछते हैं क्या बात है। तो कौवा सारी स्थिति बताता है कि हमारे सारे बच्चे को एक सांप ने खा गया है। अब उसके सारे बच्चे को जो सांप खा गया है, अब उससे सारे जो पंछी थे सब
एकदम बेचैन थे, उदास थे, अब कुछ किया जाए। तो सारे पक्षियों की एक मीटिंग होती है। मीटिंग में निर्णय लिया जाता है अब हम लोगों को सांप का कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो हम लोगों के बच्चों को जो है बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, बहुत समस्या हो सकती है, समस्याओं को झेलना पड़ेगा। तो ये लोग सोचें अब किससे सलाह लिया जाए। सब लोग अपनी अपनी सलाह देते हैं, अपनी अपनी राय देते हैं। फिर ये लोग दोस्तों जाते हैं, वहीं पे एक बुजुर्ग तोता था, तोते के पास सारे पक्षी निर्णय लेके चलते हैं, तोता भैया के पास चलते हैं। वो बहुत बुजुर्ग हैं, उनके पास कुछ ना कुछ अनुभव होगा। जैसे दोस्तों कहा गया है कि आज भी आदमी कोई काम करता है गांव में या शहर में तो सबसे पहले किसी बुजुर्ग से पूछता है, उनसे पूछा जाए, क्योंकि उनके पास अनुभव है, वो एक अच्छा अनुभव देंगे। उस अनुभव से हम लोग अपने काम को आसान कर सकते हैं। तो सारे लोग जाते हैं तोता के पास और उनके पास प्रणाम करते हैं, उनकी हाल चाल पूछते हैं, फिर अपनी ये समस्या बताते हैं। सारी समस्या सुनने के बाद तोता कौवा को बुलाता अपने पास। कौवा तोते के पास जाता है, फिर तोता कौवे के कान में कुछ मंत्र बताता है, तो कौवा वहाँ से उड़ के आता है। सब पंछियों से कहता चलो भैया चला जाए, हमको अपनी समस्या का समाधान मिल गया है। फिर कौवा वहाँ से उड़कर जाता है गांव में, राजा का महल रहता है। उस महल में रानी स्नान कर रही होती है। रानी सारे वस्त्र मतलब सारे अपने जो जेवरात पहनी है, गहने पहनी थी, वो निकाल के स्नान कर रही थी। उसी में एक सोने का हार था, बहुत कीमती था, बहुत महंगा था। उस हार को लेकर के कौवा वहाँ से उड़ जाता है। अब रानी देख लेती है कौवा जो है उनका हार लेके उड़ जा रहा है। फिर अपने सैनिकों को कहती हैं देखो वो कौवा मेरा हार लेके उड़ जा रहा है, उसका पीछा करो और मेरा हार लेके आओ। सारे सैनिक उस कौवे के पीछे लग जाते हैं। कौवा उड़ते उड़ते आता है, उस सांप जहाँ रहता है उसके बिल के पास उस हार को गिरा देता है, उस हार को वहीं बिल के पास रख देता है। सारे सैनिक पहुँचते हैं, देखते हैं वो हार सांप के पास है। अब सांप फंड फुला करके सैनिकों के ऊपर आक्रमण करने की कोशिश करता है। सारे सैनिक उस सांप को मार देते हैं, सारे सैनिक उस सांप को मार देते हैं और वहीं पे सांप का अंत हो जाता है। सारे पंछी खुश हो जाते हैं, कौवा भी खुश हो जाता है। आज कौवे के जो है सारे पंछी इसलिए खुश है, आज के बाद किसी पंछी के बच्चे का कोई मृत्यु नहीं होगी, कोई नहीं मार सकता है। इसी खुशी में वो उत्साहित हो जाते हैं और जा करके फिर तोते का धन्यवाद देते हैं और कहते हैं तोता भैया आज आपके ही बुद्धि विवेक से एक दुष्ट का नाश हो गया, अब आप लोग बहुत आज़ाद हैं, एकदम खुश हैं। तो दोस्तों यही कहा गया है कि एक बुरे कर्म का बुरा नतीजा उसको मिल गया। इसीलिए कभी किसी का बुरा नहीं सोचना चाहिए, किसी का अनहित नहीं सोचना चाहिए। अगर हम किसी का बुरा नहीं सोचेंगे, हम किसी का अनहित नहीं सोचेंगे तो हमारे साथ बुरा नहीं होगा। ऊपर वाला ईश्वर वाला ऊपर वाला हम लोगों को देख रहा है। तो दोस्तों इस ढंग से हमें किसी का कभी कोई बुरा नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों हमें इस कहानी से यही सीख मिलती है कि हमें कभी किसी की कोई बुराई नहीं करना चाहिए, अच्छे काम करना चाहिए। अगर हम अच्छे काम करेंगे तो दोस्तों हमारे जो है जीवन में कभी कोई कठिनाइयाँ नहीं आएगी। फिर ही ऐसे ही मोटिवेशनल कहानी के साथ हम मिलते हैं दूसरी वीडियो में। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।